Hi guys, welcome back to my channel. I'm Amrapali Rajput and I make makeup related content. In today's video, we're going to talk about Mars Cosmetics. Mars Cosmetics is an Indian brand and they have sent me few of their products to try out. This video is not at all sponsored. I'm gonna share my honest review with all the products. So without any further chatting, let's start the video. The first product which I'm going to talk about is Mars Jashne Shringar Palette. It's really difficult name to pronounce. And this palette contains 20 matte shades, 10 shimmer shades, 6 glitter shades, which is ideal for brides and makeup lovers. And I must tell you, I have tried this product and I fell in love with this product. I have tried high-end eyeshadows and I can compare my high-end eyeshadows with this. Also, I have the Mars eyeshadow blending brush in the number BRE03. If you are a beginner, all you need this eyeshadow brush and you're good to go. Try using this brush only to create this eye look. So the first shade I'm taking is this shade Dulha. As you can see, मैंने थोड़ा सा ही product लिया था और मैं बहुत बार dust off की हूँ. But still you can see the pigmentation. It's a really nice eyeshadow palette. आपको ये offer में मिल ही जाएगा और Mars के और eyeshadow palette से जो मैंने try की है वो भी बहुत अच्छे हैं. I'll choose this over Swiss Beauty eyeshadow palette क्योंकि Swiss Beauty के eyeshadow palette में जो matte shades रहते हैं mostly I have tried वो थोड़े ड्राई साइड पे. दिस पैलेट हैज़ रियली लेस किकबैक विच इज़ अ गुड थिंग. नाउ आई एम गोना टेक दिस मेहंदी शेड एंड आई विल स्वॉच. आई एम प्लेसिंग दिस ऑन द आउटर वी ऑफ माय आईज एंड थोड़े से प्रोडक्ट में भी आप बहुत अच्छा डेप्थ दे सकते हैं. एज यू कैन सी, ये मैंने एक ही बार जो प्रोडक्ट लिया था, पिक किया था, उससे ही मैंने ये ब्लेंड किया. स्पिदाई शेड एंड आई एम गोना स्वॉच दिस. Also dusting off and now I'm placing this here. मैं धीरे धीरे इसको प्लेस कर रही हूँ और ब्लेंड कर रही हूँ. You can see the blending. बहुत ही स्मूद है ये पिगमेंट. आई कैन कंपेयर दिस विथ माई हाई एंड आई शेडो पैलेट्स ऑल्सो. आई एम स्वॉचिंग दिस काजू कतली शेड. इट्स अ होलोग्राफिक आई शेडो. नाउ आई एम गोना यूज दिस गृह प्रवेश शेड राइट हियर और मैं ये स्वॉच करके दिखा देती हूँ आपको. आई एम यूजिंग माई फिंगर्स टू I'm just placing this with the help of my finger. See, it's looking beautiful. You want, you can apply any glitter from this palette. बहुत ही beautiful shade. Fall out भी उतना ज़्यादा नहीं है अगर देखा जाए तो, क्योंकि बहुत ज़्यादा fall out होता है और मैं eyeshadow पहले prefer करती हूँ करना और बाद में बेस, लेकिन फॉलआउट भी बहुत कम है. अच्छा प्रोडक्ट, आई रियली लाइक इट. बस आई हैव जस्ट यूज्ड काजल एंड स्मोक्ड आउट अ लिटिल. प्रोडक्ट दे हैव सेंट मी इज दिस काजल आइसबर्ग फ्रॉम मार्स और ये वाइट कलर का कोल है और ये है पेंसिल मार्स. Stop this और वन स्वाइप पिगमेंटेशन है इसका. दे हैव ऑल्सो सेंट मी देयर मस्कारा एंड उन्होंने मुझे हाइट ऑफ मस्कारा भेजा है. समथिंग लाइक दिस एंड दिस रिटेल्स फॉर
229 रुपीज़ ऑफर चलते रहता है ब्रांड्स में, तो आप कभी भी परचेज कर सकते हो. द एप्लीकेटर लुक्स समथिंग लाइक दिस. लेट्स अप्लाई. सो मैंने अपने आईलैश को कर्ल नहीं किया है, मैं डायरेक्ट ऐसी ही अप्लाई करूँगी. एंड दिस इज़ वाटर प्रूफ मस्कारा, आई हैव ट्राइड दिस, और ये वाटर प्रूफ है विच, और ये इजिली रिमूवेबल भी है. Move on to the lips. For lips, they have sent me their lip liner, lip gloss and lipstick. मैं पहले lip mask हटा देती हूँ. So this is the lip liner they have sent me, Edge of Desire in the number Scandalous Brown. I don't know the price of this. I'll mention it on the description box down below, or I'll share the link. This is the swatch of this. Usually I don't go for such dark lip liners, but ठीक है, बहुत likely I'm gonna apply this. Application बहुत ज़्यादा ही smooth है इसका, कुछ ज़्यादा मेहनत करना तो नहीं पड़ा. Lipstick they have sent me their lip crayon in the number 15 I am bold. और ये वन सो एक पिगमेंट इसका देख सकते हैं, इट्स पिंक, लाइट पिंक शेड. मैं इतना लाइट तो लिपस्टिक लगाती नहीं हूँ, पिंक है. आई एम गोना मिक्स इट यूजिंग ए फिंगर. मेरा लिपस्टिक का कैप गिर गया. बहुत ही स्मूथ टेक्सचर है इसका और ये ड्राई नहीं है. मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, जो आप लिप क्रेयॉन यूज़ कर रहे हो वो थोड़ा ड्राई रहता है, ये थोड़ा भी ड्राई नहीं है. अभी तो ये लिप लाइन मतलब लिप शेड मेरे लाइकिंग के हिसाब से अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन लिप ग्लॉस लगाने के बाद ये बहुत सुंदर दिखेगा, ट्रस्ट मी. सो दे हैव सेंड मी देयर मार्स क्लियर कॉर्ड्स लिप ग्लॉस. और इसका आउटर पैकेजिंग कुछ इस तरीके से दिखता है, प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से दिखता है. दिस डिटेल्स फॉर 200, द वन इज ऑलरेडी डर्टी, डर्टी नहीं लिप स्टेन लग गया. सी, ओह माय गॉड, आई जस्ट लव इट. बहुत लाइट कंसिस्टेंसी है इसका, विच आई डोंट लाइक. आई एम अ थिक लिप ग्लॉस गर्ल, मुझे एकदम लाइट ऑयल टाइप के लगने वाले लिप ग्लॉसेस पसंद नहीं है, थोड़े थिक पसंद है. और जनरली लोगों को थिक लिप ग्लॉसेस से लिप ग्लॉस पसंद नहीं आता. थिंग आई डोंट लाइक अबाउट दिस इज देयर पैकेजिंग. लुक एट दिस, इन्होंने कुछ ज़्यादा ही प्रोडक्ट इसमें डाल दिया है. लिप ग्लॉस मैंने एक वीडियो देखा था जो लिप ग्लॉस सेल करती हैं, उनका टिकटॉक वीडियो मैंने यूट्यूब में देखा था, वो बहुत फेमस है. उन्होंने बताया था कि अगर आप लिप ग्लॉस ज़्यादा अगर कंटेनर में डालेंगे तो वो अच्छे से कैप नहीं लगेगा और वो पुश कर देगा प्रोडक्ट को. सो इस वजह से क्या होता है, ये जो स्टॉपर लगा होता है ये बाहर आ जाता है, और ये एक बार बाहर आ चुका है. तो दैट्स द कॉन इन दिस, दैट्स द ओनली कॉन आई सी इन दिस प्रोडक्ट. बाकी तो ये बहुत अच्छा है, जिनको थिक लिप ग्लॉस नहीं पसंद आता उनके लिए. यू कैन सी द शाइन, आई रियली लाइक इट. को बता देती हूँ मैंने बेस प्रोडक्ट क्या यूज़ किया है. मैंने बेस के लिए मेबलिन फिट में यूज़ किया 220. ऑल्सो फॉर ब्लश आई हैव यूज द सेम लिप क्रेयॉन जो मैंने अभी आपको शो किया. ब्रॉन्जर आई हैव यूज द आई मैजिक पैलेट. स्टार्ट स्वॉचिंग द पैलेट. पहले मैं ये कलरफुल शेड स्वॉच करूँगी. वैसे तो ये पूरा पैलेट स्वॉच करने में मुझे एक घंटा लग जाएगा, तो मैं जो जो बेस्ट शेड्स हैं वो स्वॉच कर लेती हूँ, और जो मुझे लगता है डिफ़िकल्ट होता है जिस पिगमेंट को बनाना, लाइक पर्पल शेड इट्स रियली हार्ड टू मेक, येलो शेड, ये सारे शेड्स मैं स्वॉच करूँगी. येलो ये वैसा ही कलर है, और कुछ शिमर शेड्स मैं स्वॉच करके दिखाती हूँ आपको. दिस पर्पल शेड रियली नाइस. मेरे को ऐसे कलर में आई शेडो क्रिएट करना, मतलब आई शेडो लुक क्रिएट करने का बहुत मन है. मे बी इन फ्यूचर आई क्रिएट समथिंग यूजिंग दिस पर्पल शेड. और मैंने होलोग्राफिक शेड तो आपको स्वॉच करके दिखाया था, कुछ मैं शिमर्स भी स्वॉच कर देती हूँ.
because I know most of the people love using shimmers. You can see, हाँ अच्छा है, nice, but उतने अच्छे से इसका pay off नहीं है. That's the reason why I don't like shimmers. ये इस brand की problem नहीं है, आप कोई भी brands उठा के use कर लो. जो pressed glitter वाले products रहते हैं वो उतने अच्छे तरीके से swatch नहीं होते. और मैं यहाँ पर ब्लैक स्वॉच करके दिखाती हूँ और ग्रे स्वॉच कर लेती हूँ, क्योंकि वो कुछ शेड्स है जो इजीली पिगमेंटेशन नहीं मिलता. जिसमें दिस इज़ ब्लैक, दिस इज़ ग्रे और ये कुछ और शेड. अच्छा यहाँ कोई प्रोडक्ट नहीं है. ओके ये बहुत अच्छा पिगमेंटेशन है. ये ब्लू कलर में भी बहुत आई लुक क्रिएट करते हैं लोग. बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है. गिव 10 out of 10 फॉर दिस पैलेट. और आप देख सकते हैं ये कितना सारा है इसमें शेड्स. मेरे एक पूरे फ्रेम में भी नहीं आया. टेल मी हाउ डू यू लाइक दिस लुक. सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आई होप यू लाइक दिस वीडियो. इफ यू डिड, डू नॉट फॉरगेट टू लीव योर कॉमेंट डाउन बिलो. ऑल्सो लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब टू माई चैनल, शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स. सी यू ऑन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन बाय.